काफ़ी फ़ायदा है तो, बहुत फ़ायदा है तो। स्टैक वाले मोड वाला मैं इतना ऊँचे स्टैक में सकता है जैसे इस टैक्स से लोडिंग करने का फ़ायदा है और हाँ स्टैक से लोडिंग में आ रहा है और जल्दी लोडिंग भी हो सकता है। जल्दी हो जाएगा, सारा स्टैक मारते जाओ। वो इतना ऊँचा था इस मशीन से तो किया था।